सर्दी, खांसी, नज़ला, ज़ुकाम, नाक बंद होना, जो इस सीज़न की ख़ास बीमारियां होती हैं। इसके लिए मैंने पहले भी आपको नुस्खा दिया था, अब फिर मैं देता हूँ, इसको बना के रखिए आप। कपूर, अजवाइन का फूल, पीपरमिंट और लौंग का तेल, ये बराबर वज़न में ले लीजिए और एक शीशी के अंदर रख लीजिए। इसको हलाइए, लिक्विड जैसा बन जाएगा। इसको आप दिन में 2-3 बार नाक, कान, गले पे लगाएं भी और एक-एक बूंद इसकी चूसे भी। ज़्यादा तकलीफ़ हो तो इसी की 1-2 बूंद आप गर्म पानी में डाल के भाँप लीजिए। अल्लाह चाहेगा तो आपको कोई दवाएँ लेने की ज़रूरत नहीं पड़े, इसी से कुल्लियतन शफ़ा होगी।